सुनो यार, हुजूर क्या बताते हैं। करीम फरमाते हो किसी नेक के पास बैठना, पूरे आलिम ना भी हुए तो खुशबू तो आएगी ना। किसी नेक के पास बैठना, पूरे नेक ना भी हुए तो नेकी का जौक तो आएगा ना। ओ किसी अल्लाह वाले से दोस्ती कर लेना, तुम्हारे अंदर से रब करीम की मोहब्बत के जलवे का अक्स तो नजर आएगा ना। किसी हुजूर की मोहब्बत में रोने वाले के पास बैठना, उस रोने वाले को देख के ही तुम्हारी आंख से कोई ना कोई आंसू तो करीम के लिए निकलेगा ही ना। अच्छी दोस्तियां इख्तियार करना और मिसाल दे, तमसील दे